वेलकम हिमालय हर्बल दवाखाना हकीम मोहम्मद शुएब आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज हम नज़ला ज़ुकाम खांसी के बारे में बात करेंगे। हर अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल हिमालय हर्बल दवाखाना को सब्सक्राइब करें। हर प्रकार की आयुर्वेदिक दवाई घर बैठे हासिल करने के लिए 9690275617 पर कॉन्टैक्ट करें। हमारी तरफ से आपको ऑल इंडिया होम डिलीवरी फ्री दी जाती है। दोस्तों, बहुत से लोग नज़ला ज़ुकाम खांसी से परेशान रहते हैं। इसमें बार बार अंग्रेज़ी दवाई लेना मुनासिब नहीं है। इसका सही इलाज आयुर्वेदिक में है। इसके लिए हमने हमारी कंपनी हिमालय हर्बल फार्मेसी ने एक बहुत अच्छा सिरप तैयार किया है, जिसके अंदर कई जड़ी बूटियां मिलाई गई हैं, जिनमें से मैं आपको कुछ नाम बताने जा रहा हूं। उन्नाब, मुलायटी, सपिस्ता वगैरह तकरीबन 10-12 जड़ी बूटी से तैयार किया गया है। इसका इतना अच्छा रिज़ल्ट है, जब आप इसको सुबह शाम आधे गिलास गर्म पानी में मिलाकर लेंगे तो आपका नज़ला ज़ुकाम खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं। इसको लेने के लिए आप हमसे कांटेक्ट करें और इसको अपने मेडिकल स्टोर, अपने दवाखाने पर होल सेल रेट पर हासिल करने के लिए भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 9690275617।